दोस्तों, स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम बात करते हैं खांसी के बारे में। बहुत से लोग हैं जिनको खांसी हो जाती है, सूखी खांसी, बलगमी खांसी। तो उसको किस तरीके से ठीक करना है, उसके दो तरीके हैं। एक तरीका है, आप देसी तरीका यूज़ कर सकते हैं, अदरक और शहद को यूज़ करके। और दूसरा तरीका, एक सिरप ये है, इक्सिरे सुआल, इसको यूज़ करके। तो आज हम दोनों तरीके के बारे में आपको बताएंगे। पहले हम शुरू करते हैं देसी तरीके के बारे में। कि सूखी खांसी हो, बलगमी खांसी हो, या छाती जाम हो जाती है रेशे की वजह से, उसके लिए आप ये दोनों चीज़ें यूज़ करके उसको ठीक कर सकते हो। सबसे पहले अदरक लेना है आपको। अदरक को मिक्सी में डाल के इसका जूस निकाल लेना, 1 चम्मच। ठीक है जी, 1 चम्मच। और 1 चम्मच शहद। शहद आप किसी भी कंपनी का ले सकते हो, ये डाबर का मैंने लिया हुआ है। 1 चम्मच शहद और 1 चम्मच अदरक का जूस, ये दोनों मिक्स करके आपको रात को सोते टाइम लेनी है। ये सबसे अच्छा तरीका है, जो बहुत ही कम कॉस्ट है इसकी, ज़्यादा पैसे भी खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इलाज भी अच्छा होगा। उसके बाद आप अगर ये सब नहीं करना चाहते हैं तो उसका दूसरा तरीका है सिरप। ये देखें, ये सिरप इसका मेन काम होता है, नज़ला हो, जुकाम हो, खांसी हो, छाती में बलगम जम जाती है, उस सब के लिए बेस्ट सिरप है। ये उन लोगों के लिए जो अदरक और शहद का यूज़ नहीं कर सकते, ये जिनके पास इतना टाइम नहीं है वो बनाएं, तो उन लोगों के लिए सिरप है। ये सिरप ले लें। छाती में बलगम जमा हो, नज़ला हो, जुकाम हो, खांसी हो, उस चीज़ के लिए अच्छा है। इसका लेने का तरीका ये है, आपको गर्म पानी लेना है, 2 चम्मच दवाई डाल के चाय की तरह यूज़ करना है, आधा कप पानी, सुबह शाम खाना खाने के बाद। और प्राइस की बात करें तो इसका ज़्यादा भी प्राइस नहीं है, 120 इसका प्राइस है। देख सकते हैं इसमें क्या क्या मेडिसिन डाली जाती हैं, वो भी आप इसमें देख सकते हैं। देखो, इसके अंदर भी अदरक वगैरह डाला गया है। दोनों में से आप कोई भी तरीका यूज़ कर सकते हैं, अदरक और शहद वाला भी और सिरप वाला भी।